चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। राइडिंग के टाइम जब आप हार्ड पेडलिंग करते हैं तो पेडल से क्रेकिंग या क्लिकिंग का नॉइज़ आता है। ये क्यों होता है एक्चुअली? इसके अंदर जब पानी वगैरह जाता है तो ये जो अंदर जो ग्रीस वगैरह रहता है तो ग्रीस नष्ट हो जाता है, बियरिंग नष्ट हो जाता है, इसी की वजह से क्लिकिंग नॉइज़ आता है। नहीं तो आपका जो सेल रॉड है ये टेढ़ा हो जाता है तब भी आता है। तो चलिए आज का वीडियो इसी के टॉपिक में है, कैसे इसको रीग्रीस करके रीसेट करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो आपको सील नाट दिखाई दे रहा है मतलब डस्ट कैप पेडल के ऊपर ये जो दिखाई दे रहा है तो इसको स्क्रू ड्राइवर की मदद से आपको खोलना पड़ेगा। एक साइड से प्रेस करके हम इसको खोल लेते हैं। सो फाइनली खोल चुका है, ये देखिए। सो आप लेना है आपको 12 mm की टी रेंच। आप हार्डवेयर की दुकान से मिल जाएगा आपको 50 रुपये के अंदर। तो 12 mm का लेना होगा। तो इसकी मदद से हम ये जो पेडल के अंदर एक लॉक नट रहता है इसको खोलेंगे। तो ये ऐसे ही नहीं खुलेगा, इसको खोलने के लिए पीछे का जो सेल का जो पीछे का हिस्सा है वहाँ पे आपको एडजस्टेबल रेंच से या किसी दूसरे रेंच से पकड़ के रखना है। तो ऐसे पकड़ के आप इसको लूज कर सकते हैं, नहीं तो ये फ्री रोटेट हो जाएगा। सो फाइनली हमारा लॉक नट खोल चुका है, ये इसके अंदर है। इसे अभी छोड़ देते हैं, बाकी दूसरा चीज़ देखते हैं। तो आपको क्लोज लुक दिखा देते हैं। इसके अंदर एक वाशर रहता है, तो उस वाशर को हम बाहर निकालना पड़ेगा उसको। तो हम सेम स्क्रू ड्राइवर की मदद से धीरे धीरे उसको बाहर निकालेंगे। तो हम पहले ही मतलब बाहर निकाल लिए थे, थोड़ा मतलब टाइम बहुत लग रहा था, वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा था। आपको ऐसे ही बाहर निकालना पड़ेगा, इजीली निकाल जाएगा, इतना भी प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद एक बियरिंग नट होता है, इसको आप स्क्रू ड्राइवर की मदद से ही खोल सकते हैं क्योंकि ये थोड़ा लूज़ होता है, ज़्यादा टाइट नहीं रहता है। तो ये हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से ही खोल लेते हैं। तो आपको एक बार क्लोज लुक दिखा देते हैं, नहीं तो आप समझ नहीं पाएंगे। तो हम पैडल को पूरा यहाँ से खोल लेते हैं, खोल के आपको क्लोज लुक दिखा देते हैं। क्लोज लुक दिखा देने से आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे हम खोलते हैं इसको, ठीक है। सो फाइनली हम खोल लिया है। तो आपको शायद दिखाई दे रहा है ये अंदर वाला जो पार्ट है ना, ये वाला नट, ये 15 mm का होता है। ये एक्चुअली टी रेंच से भी नहीं होगा क्योंकि टी रेंच थोड़ा मोटा टाइप का होता है। तो ये स्क्रू ड्राइवर से साइड से पकड़ के ये पीछे का जो सेल है इसको घुमाएंगे तो ये घूमेगा। आप लोग देख पा रहे हैं शायद, ये घूम रहा है। तो स्क्रू ड्राइवर की ये जो आपको छोटा वाला स्क्रू ड्राइवर लेना पड़ेगा, थोड़ा उसका जो मतलब हेड होता है वो थोड़ा सा पतला होता है। तो जैसे ही मैं स्क्रू ड्राइवर से साइड से इसको घुमाऊंगा ना तो ये लूज होगा, मतलब एंटी क्लॉकवाइज घुमाना पड़ेगा। ये देखिए, तो आप लोगों को शायद दिखाई दे रहा होगा, ये देखिए कैसे फ्रीली घूम रहा है। मतलब ये बहुत ही मतलब लूज़ रहता है, ज़्यादा टाइट नहीं रहता क्योंकि ये बहुत टाइट हो गया तो आपका जो पैडल है वो फ्रीली नहीं घूमेगा, बहुत टाइट हो जाएगा तो पैडलिंग में दिक्कत होगा। तो इसलिए ये थोड़ा लूज़ रहता है। तो आपको लगाते समय भी ध्यान रखना ज़रूरी है कि जब आप इसको वापस टाइट करेंगे तो थोड़ा सा ही टाइट करना है, मतलब ज़्यादा टाइट नहीं करना है। तो टाइट करते समय आपको एक बार पैडल को हाथ से भी घुमा के देख लेना चाहिए कि कितना फ्रीली घूम रहा है, तो आप उतना टाइट कर सकते हैं। सो फाइनली हमारा पूरा खोल चुका है, ये बाहर आ गया है। और जिस साइड से जैसे आप खोल रहे हैं उसी साइड से सेम तरीके से आपको लगाना पड़ेगा। उल्टा लगा दिया तो फिर भी प्रॉब्लम है। ये है इनर सेल। तो हम सेम तरीके से दूसरे साइड भी खोल लेते हैं क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा था, इसलिए मैंने पहले ही खोल के रखा था। सो इसके अंदर जो बेयरिंग वगैरह है ना, बॉल बेयरिंग देख सकते हैं आप लोग, इसमें 26 होता है दोनों साइड मिला के। मतलब एक पेडल का 26, दोनों जो साइड इनर एंड आउटर साइड। तो मेरा एक में तो 24 था, पता नहीं क्यों 2 मिसिंग था या प्रॉब्लम कुछ ना, ऐसे ही पहले से ही ऐसा आया था, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। और दूसरा साइड में भी 26 ही था, उसमें ठीक था। तो इसी के वजह से हो सकता है कि क्लिकिंग का नॉइज़ जो होता है तो बॉल बेयरिंग मिसिंग के वजह से होता है, तो पता नहीं। तो बाकी जो पार्ट्स है सबको हम डिग्रीज करेंगे। पहले हम बॉल बेयरिंग को निकाल लेते हैं, उसके बाद हम सब करेंगे। सो बॉल बेयरिंग निकालते समय आपको एक चीज़ ध्यान में रखना ज़रूरी है कि आप जहाँ पे इसको रख रहे हैं सब बॉल बेयरिंग जितना भी निकल रहे हैं सब एक जगह पे रखिए,
नहीं तो आप बाद में खो सकते हैं तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगा। तो आपको मार्केट से फिर ख़रीदना पड़ेगा, वो भी बहुत प्रॉब्लम है। इसी साइज़ का बॉल बेयरिंग कहाँ मिलेगा आपको, ये सब बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगा। तो आप ध्यान से आपको काम करना पड़ेगा। सो हमने डिग्रीजर से इसको पहले क्लीन कर लेते हैं ब्रश की मदद से। थोड़ा सा केरोसिन डाल दिया इसके अंदर। एक्चुअली केरोसिन एक अच्छा डिग्रीजर है। मैं हर बार बोलता हूँ, हर वीडियो में, जितना भी मेरा वीडियो है ना, तो उसमें हर बार बोलता हूँ कि केरोसिन एक अच्छा डिग्रीजर है। तो आप यूज़ करके देखिए तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। जितना भी लॉक नट, वॉशर, बेयरिंग नट, जो कुछ भी है तो सेम सबको डिग्रीजर से क्लीन करेंगे। अब ले लेना है हमें सोपी वाटर, मतलब आप कपड़ा धोने का जो पाउडर रहता है वो ले सकते हैं, डिश वॉशर लिक्विड ले सकते हैं। तो उसकी मदद से हम क्या करेंगे, जितना भी डिग्रीजर से क्लीन किया था सबको सोपी वाटर से वॉश करेंगे। तो इसमें पैडल को भी थोड़ा सा डिग्रीजर से क्लीन कर लेते हैं, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा ग्रीस जमा रहता है। तो पुराना जो ग्रीस रहता है तो इसको तो निकालना ही पड़ेगा, नहीं तो बाद में ये प्रॉब्लम करेगा। तो इसको भी ब्रश की मदद से अच्छी तरीके से क्लीन करते हैं। सो आप क्या करना है, जितना भी पार्ट्स है तो इसको हम सोपी वाटर में डाल देते हैं। आपको बार बार ध्यान रखना पड़ेगा कि कोई भी बेयरिंग, बॉल बेयरिंग पार्ट्स आप गलती से भी खो ना दे, नहीं तो बाद में बहुत ही दिक्कत हो जाएगा। तो अच्छी तरीके से हम इसको वॉश कर लेते हैं ब्रश की मदद से। पेडल जो है इसको भी हम वॉश कर लेते हैं। आप इसको आइसोप्रोपाइल अल्कोहल से भी साफ़ कर सकते हैं, तो एकदम डीप क्लीनिंग के लिए आप यूज कर सकते हैं। फिर भी नहीं कर सकते आप पुराना कपड़ा से इसको वाइप आउट कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। नहीं तो आप यूज करेंगे तो बेटर रिजल्ट मिलेगा। अगर आपके पास है तो यूज कीजिए, नहीं तो आपको ज़रूरत नहीं है। सो हो गया काम। अभी जो पैडल है तो उसको अंदर जो पानी वगैरह गया है उसको पूरा साफ़ करेंगे। तो पुराना कपड़ा की मदद से आप इसको साफ़ कर सकते हैं। आप पुराना कपड़ा बिल्कुल भी साफ़ होना चाहिए, मतलब धूल मिट्टी वगैरह उसमें जमा नहीं होना चाहिए, नहीं तो अंदर जम गया तो बेकार हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, ग्रीस ले लेंगे। ग्रीस जो है तो इसको क्या करेंगे, थोड़ा लेके ये जो बॉल बेयरिंग जो काप है तो इसके अंदर डाल देंगे, जहाँ पे बॉल बेयरिंग बैठता है। तो अच्छी तरीके से ग्रीस करेंगे ताकि बाद में कोई प्रॉब्लम ना आए। सो दूसरा साइड का हम कंप्लीट हो चुका है, करेंगे। उससे पहले ये जो सेल रड है तो सेल रड को मतलब डी अटैच कर लेते हैं एडजस्टेबल रेंज की मदद से। सो इसको क्लॉकवाइज घुमाना पड़ेगा तब जाके ये खुलेगा, ठीक है। और ये देखिए खोलते समय क्या निकल गया है, और एक बॉल बेयरिंग कहाँ पे खो गया था पता नहीं था मेरे को, तो यहाँ पे लगा हुआ था। सो इसको भी डिग्रीजर की मदद से अच्छी तरीके से क्लीन कर लेते पहले। सो हम एक साइड तो ग्रीस कर लेते हैं, ये साइड आउटर साइड है, और इस साइड जो है इस साइड तो हमने ग्रीस नहीं किया था, तो इसको भी ग्रीस करेंगे। ये इनर साइड है, मतलब इस साइड से सेल जो है अंदर घुसेगा। तो इसको पहले ग्रीस कर लेते हैं। ग्रीस करने के बाद इसमें बॉल बेयरिंग डाल देंगे। सो फाइनली ग्रीसिंग कंप्लीट हो चुका है। अब क्या करेंगे, जितना भी बॉल बेयरिंग था उसको कपड़े के अंदर ले लेंगे, लेके उसका भी अंदर जो जितना भी पानी वगैरह उसमें लगा हुआ था उसको साफ़ करेंगे।
पूरा ड्राई करना होगा इसको। सो एक एक बॉल बेयरिंग लेंगे 1 बाय 1 लेके इसके अंदर एक एक करके सेट करेंगे जैसे पहले था। एकदम इजी है, कोई भी कॉम्प्लिकेटिव नहीं है। 1 बाय 1 डालना पड़ेगा। आपको इतना भी साइज़ नहीं करना चाहिए, मतलब जैसे ही सिर्फ साइड बैठा देना चाहिए। उसके बाद जब सेल रड वापस डालेंगे तो वो ऐसे ही रीसाइज में आ जाएगा। ऐसा कोई दिक्कत नहीं है कि आपको ठीक से एक एक करके साइज बाई साइज डालना पड़ेगा, नहीं। सेल रड जब आप वापस डालेंगे तो ये ठीक जगह बैठ जाएगा, अपने आप जगह पे आ जाएगा। सो यहाँ पे फाइनली कंप्लीट हो चुका है पूरा। सो अब सेल रॉड को भी थोड़ा सा ग्रीज से लपेट लेते हैं इसको। सो आप ऐसे धीरे धीरे सेल रॉड को यहाँ से अंदर घुसाइए। इसको हाथ से प्रेस कीजिएगा ताकि बॉल बेयरिंग ठीक से बैठ जाए, और 2-3 बार फ्रीली आप घुमा दीजिए हाथ से। तो चलते हैं दूसरे साइड पे, जो कि मतलब आउटर साइड है। ये देखिए अंदर का जो ग्रीस था ये बाहर निकल के आ गया, तो इसको छोड़ देते हैं साइड में। और अभी क्या करना है, इस साइड का जो जितना भी बॉल बेयरिंग था बाकी, तो उसको डाल देंगे। तो इसको भी हम डाल लिए थे। इसको स्क्रू ड्राइवर की मदद से थोड़ा सा साइज कर लेते हैं, और उसके बाद इसका जो बेयरिंग वाला जो नाट है उसको लगाएंगे वापस। तो इसके ऊपर थोड़ा सा और ग्रीज से इसको ढक देते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा आप ग्रीज लगाएंगे तो उतना अच्छा परफॉर्मेंस आपको मिलेगा, मतलब प्रॉब्लम नहीं होगा बाद में। थोड़ा भी अंदर पानी अंदर थोड़ा चला जाए या कुछ डस्ट वगैरह जाए तो ग्रीज की वजह से वो प्रॉब्लम नहीं करेगा, ठीक है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा ग्रीज डाल दीजिए। और ये लॉक नट जो है, मतलब सॉरी बियरिंग वाला जो नट है, इसको भी डाल देते हैं। सो स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम जैसे इसको खोले थे तो सेम तरीके से हम इसको टाइट करेंगे। आपको ध्यान रखना होगा कि ये ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका पेडल जो है फ्रीली रोटेट नहीं होगा। तो थोड़ा सा ही टाइट करना है, और टाइट करने के बाद आपको एक बार हाथ से घुमा के चेक कर लेना है कि कितना टाइट हुआ है। ज़्यादा टाइट नहीं लग रहा है कि फ्रीली है, कोई बार चेक करके देख लेना है, ठीक है। सो बाकी जो नाट और वाशर था उसको मैंने डाल लिए थे, तो इसको बाद में टाइट करेंगे। पहले इसको जो क्रैंक आर्म है इसके साथ इसको अटैच कर लेते हैं टाइट करके। एडजस्टेबल रेंच की मदद से एंटी क्लॉकवाइज घुमा के इसको पैडल को टाइट कर लेते हैं। सो अभी जो लॉक नट है इसको हम टाइट करेंगे, जो T12 mm की जो टी रेंच है इसकी मदद से। तो फिर से आपको दोबारा एडजस्टेबल रेंच की मदद लेना पड़ेगा, क्योंकि ये टाइट करते समय ये डी अटैच हो सकता है। सो एडजस्टेबल रेंच की मदद से पीछे की तरफ ऐसे पकड़िए, और पकड़ने के बाद ऐसे टाइट कर दीजिए। सो फाइनली हमारा पैडल कंप्लीट हो चुका है पूरा। पैडल का जो डस्ट सील है इसको भी लगा लीजिएगा। सो फाइनली हमारा पैडल तो एकदम फ्री हो चुका है, मतलब फ्रीली रोटेट हो रहा है, कोई भी नॉइज़ वगैरह कुछ भी नहीं आ रहा है, क्लिकिंग का भी आवाज़ नहीं है।
इतना सारा जुगाड़ करके भी आपका आवाज़ नहीं जाता है, मतलब आप इतना सारा जुगाड़ करके खोल के सब कुछ क्लीन करके रिग्रीस करके फिर भी आपका आवाज़ नहीं जाता है, तो समझ लो कि इसका अंदर जो सेल रॉड है पूरा बेंड हो चुका है। तो आप सिंपली इसको फेंक के आप नया वाला पेडल रिप्लेस कर सकते हैं।